खुबान शरबत एक मरूफ यूनानी टॉनिक है जो जिस्म को ताकत और तवानाई फराहम करता है। ये कमज़ोरी, थकन और नकाहत में मुफीद है। भूख की कमी दूर करता है और जिस्मानी ताकत बढ़ाता है। ज़हनी दबाव, आसाबी कमज़ोरी और आम कम हमती में मदद देता है। बीमारी के बाद जिस्म की बहाली के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल 2 चम्मच खुबान शरबत आधा कप दूध पानी के साथ दिन में 1-2 बार। एहतियात: शुगर के मरीज़ इस्तेमाल से पहले डॉक्टर से मशवरा करें।